तो सलमान खान खान साहब को उनको मालिश करेंगे। हाँ बोलिए मनोज भाई। हेलो तो सर, फ्रेंड सब मनोज ठीक ठाक। भाई। हाँ जी सर। मनोज भाई का देखिए, आज मनोज भाई का दाढ़ी देखिए फ्रेंड, ये देखिए पूरा एकदम कलरफुल कराए दाढ़ी को, मतलब ब्लैक और व्हाइट का कॉम्बिनेशन, पूरा एकदम स्टाइल से करते हैं नहीं मनोज भाई। मनोज भाई भी आजकल आपके डिमांड को समझने लगे हैं फ्रेंड। थोड़ा बहुत तो समझना पड़ेगा ना साहब, हमारा दर्शकों का कैसा कैसा पसंद है, तो थोड़ा सा समझना उनको भी पड़ेगा। समझना पड़ेगा ना सर। जरूर जरूर जरूर। हमारे दर्शकों लोगों ने इतना हमारे लिए कुछ करते हैं तो। और तेज भाई भी इंडियन तेज बार्बर। भाई, हाँ तेज भाई तो सब कुछ कर ही रहे, तेज भाई तो सबसे वही है, ये है सर, वो सर का मेन सब कुछ इंडियन बार्बर। इंडियन वार्ड। चलिए तो जल्दी तेज भाई भी आएंगे आपके पास। जी सर।
है सर? नहीं बस पानी मार के रखेंगी हल्का सा। थैंक यू मनोज भाई। धन्यवाद मनोज भाई। ये तो हो गया सर बस। थैंक यू। बस सब ठीक। तो अच्छा मनोज भाई, अभी हम लोग मुंबई गए थे हम और तेज भाई, आपको पता है। तो कभी अगर आपको मौका मिले मुंबई जाने का तो आप क्या करना चाहिए? साहब हम तो सलमान खान साहब को उनको मालिश करेंगे। करने का मन है आपको? जी साहब एकदम करेंगे, अगर वो कराने के लिए इच्छुक हों तो करेंगे। जी साहब, और बढ़िया करेंगे सर। बढ़िया करेंगे ना? जी जी जी, दिल खुश हो जाएगा ना? हाँ, जहाँ तक आशा है, बाकी तो सब माँ सरस्वती जाने। तो फ्रेंड लोग इनके वीडियो को शेयर कीजिए जी साहब, ताकि सलमान खान को मसाज कराने के लिए इंटरेस्टेड हो जाए। बाय बाय, बाय। गुड नाइट एंड मस्ट सब्सक्राइब दिस चैनल। थैंक यू मनोज भाई। ठीक है।